अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक। हमारे पास हवावी हॉनर 7A की बैटरी चेंज करेंगे हम। स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे। ये हमारे पास हवावी हॉनर 7A, इसकी बैटरी चेंज करने की। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पे देखना है स्क्रू वगैरह। यहाँ पे इसका स्क्रू नहीं है, तो ये हम डायरेक्टली ओपन करेंगे। सबसे पहले आपने देखना है यहाँ पे सिम ट्रे इससे निकालना है पहले स्टेप में। सही है, मैंने ऑलरेडी निकाला है। और आप इस तरह का ब्लेड देखिए, ब्लेड या ओपनर। तो यहाँ से इसका ऑलरेडी देखिए बैटरी मोटी हुई है, आपको नज़र आएगा। तो इसका तरीका जो है ना, आप सर्जिकल प्लेट के ज़रिए यहाँ पे यहाँ से ओपन होगा। सही, इस तरह आप आ जाइए। ये हमारे पास इसकी बैटरी कनेक्शन को निकालिएगा। फिर यहाँ पे ये हो गया स्क्रीन का फ्लेक्स। अभी हम इसको बैटरी को निकालेंगे। बैटरी निकालने का तरीका, आपने ये हिस्सा यूज़ नहीं करना। यहाँ से आप यूज़ करोगे तो इसमें सुराख होगा, ये ब्लास्ट होने में चांसेस हैं। तो इसका ये बैक साइड, यह मेरे साथ ब्लेड है, यहाँ पे नहीं, यहाँ से पीछे वाले हिस्से से इसको ये हमारे पास बैटरी। सही है, बैटरी लगाने से पहले आपने यहाँ पे डबल टेप लगाना है। यहाँ पे ऑलरेडी है, देखिए। पहले आपने स्ट्रिप लगाना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करें। लास्ट में जो है ना, वो आपने बैटरी कनेक्शन लगाना है। सही, सही है दोस्तों। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।